बंदा पीछे तो मार रहा है। नंबर से पीछे जाना, वो साइड पे है। एक लंबा साइड पे नहीं है बंदा। इधर गड्डी मेरी खड़ी है भाई। देखा बंदा मारा है ना, तू कहना बंदा इधर बंदा आ गया ना, मतलब Marked a location. पकड़ के बकरा भाई शुगर मेला इधर ही है। और भाई ये घोड़ी साथ होनी चाहिए, कभी भी जावे घोड़ी साथ लेके जाओ। क्या छोटी घोड़ी है, ये बड़ा फायदेमंद है। ये कभी भी जूम आ सकता है। जूम आ सकता, अभी तो जूम के अंदर ही है। वो ड्रॉप की रोड आप उधर जाओ तो एक बंदे ने उठाई लेना। गाड़ी नहीं हो पेट्रोल में पहले चेक लो एक, तो मैं गाड़ी चलाऊं ना पहले एक पेट्रोल को उठा लो पहले। जहाज ऐसे चला, मैं जहाज में चलता है। और वहाँ पे उल्टी बंदा पीछे तो मार रहा है। नंबर से पीछे जाना, वो साइड पे है। एक लंबा साइड पे नहीं है बंदा। इधर गड्डी मेरी खड़ी है भाई। देखा बंदा मारा है ना, तू कहना बंदा इधर बंदा आ गया ना, मतलब Marked a location. पकड़ के बकरा भाई शुगर मेला इधर ही है। और भाई ये घोड़ी साथ होनी चाहिए। गाड़ी नहीं हो पेट्रोल में पहले चेक लो एक, तो मैं गाड़ी चलाऊं ना पहले एक पेट्रोल को उठा लो पहले।